सो स्टूडेंट्स एसएससी सीजीएल 2019 का स्किल टेस्ट की डेट आउट हो चुकी है। स्किल टेस्ट आपका होने वाला है 15 और 16 सितंबर में। लगभग 2 महीने बाद ये आपका एग्ज़ाम होने वाला है। आज 16 तारीख है, सो अगस्त और फिर सितंबर में। सो 2 महीने का टाइम है आपके पास सीपीटी और टाइपिंग की तैयारी करने के लिए। सीपीटी में आप लोग जानते हैं एक्सेल आता है, पावर पॉइंट आता है, और टाइपिंग में आपको 30 की स्पीड निकालनी होती है। सो ये 3 आपको जो आपके एग्ज़ाम में चीज़ें हैं ये आपको क्वालिफाई करनी पड़ेंगी। ये मैंडेटरी हैं। अगर आप क्वालिफाई नहीं करोगे आप इससे बाहर हो जाओगे। इसके मार्क्स नहीं जुड़ते हैं, लेकिन ये क्वालिफाई करना जो है वो कंपलसरी है। सो आप इसकी प्रिपरेशन कीजिए। आपके पास अभी 2 महीने का टाइम है। इजीली आप क्वालिफाई कर पाओगे इसको। सितंबर में अगर ये आपका स्किल टेस्ट कंडक्ट करवा रहे हैं, सो इसका अगर देखा जाए तो दिसंबर तक आपका रिज़ल्ट निकल जाना चाहिए। दिसंबर नहीं तो जनवरी तक। और उससे पहले ही आपसे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी करवाएंगे। सो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में भी नवंबर में हो जाना चाहिए या अक्टूबर के आसपास, क्योंकि कोरोना की वजह से काफ़ी चीज़ें डिले हो चुकी हैं पहले ही। तो एसएससी भी जानता है कि चीज़ें जल्दी हो जानी चाहिए ताकि जल्दी से सारा प्रोसेस हो पाए, क्योंकि 2020 भी अभी सीजीएल भी अभी नेक्स्ट मंथ में कंडक्ट होने वाला है। सो आप लोग स्किल टेस्ट के लिए वेट मत कीजिए, उसकी प्रिपरेशन कर दीजिए। अगर आपकी टाइपिंग स्पीड स्लो है तो आप टाइपिंग मास्टर आप ऑनलाइन डाउनलोड करके आप घर पे भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर आप बिल्कुल स्टार्ट कर रहे हैं, नहीं तो आप जो है अगर आप पहले से प्रैक्टिस कर रहे हैं तो अपनी प्रैक्टिस को बरकरार रखिए, कंटिन्यू रखिए। और सीपीटी का एक्सेल आता है, पावर पॉइंट आता है, उसके आप फॉर्मूलेज एक्सेल में क्या आते हैं वो आप देख के जाइएगा। आई होप आपने इससे पहले आप तैयारी कर रहे होंगे सीपीटी की, या नहीं कर रहे हैं तो आप डट जाइए। अब बिल्कुल भी वेट मत कीजिए, 2 महीने का टाइम है। क्वालिफाई करना इसको कंपलसरी है। सो इसको बिल्कुल लाइटली नहीं लेना है। अगर आपने अभी तक आप क्वालिफाई करते हुए आए हैं ये तीनों एग्ज़ाम, सो टायर 4 भी आपको क्वालिफाई करना ही है। सो आप डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा मैं, जहाँ से आप इसका पीडीएफ का पता कर पाओगे कि कौन सी डेट है कौन सी नहीं। वैसे मैंने आपको बता दी 15 और 16 सितंबर को आपका ऑल इंडिया बेसिस पे ये सीपीटी या स्किल टेस्ट जो है वो होने वाला है कंडक्ट। सो यही एक छोटी सी